वेलकम मित्रों की गल चलो कर देंगे सारे घैंट हो गए मित्रों। अज आप ट्रैक्टर तो तेल वधाउणा गा देख सकते इत्थों वधावांगे तेल मित्रों। इत्थों वधाउने आ चार नाट खोल के साइडा दे खोलते हैं मित्रों। चक्को मित्रों आप करता गा आना यार नाट ना खुलिया नहीं मैं फिर पत्ती आई नहीं करती इत्थों तेल बाद घट जाऊगा नाट तो हम इनू वधाउने तेल नू। ते पहला मित्रों पाना लेके आया सीगा पाना लगे नहीं साला मुड़ के मैं गोटी लेके आया मित्रों गोटी लग गई एक नाट तो डोलता नहीं सी खुल गया बेचारा ते लग गई वाह महाराज की कृपा भी इन्ना तेल निकले तो इन्ना निकलना नहीं बड़ा तेल निकल गया तेल मैं टैंकी को भी बंद करता ना इस करके तो मैं हूँ मित्रों तेल वधाना जे तुम वधाउणा मित्रों तेल आह नाट आना आड़े बचालड़ का नाट आना जोड़ा सरिया कह दें सरिया नहीं टिम्बरी है बाहरली जी अंदर नाट आता जोड़ा वो आई नू पेचकस घुमावांगे फिर तो होगा वो की ना होंदा घट होगा तेल जे आई नू पेचकस घुमावांगे फिर होगा वध हुण आपां आई नू घुमाउणा पेचकस वधाउने तेल का फिर वेने झट ये चलो मित्रों वधाउने तेल फिर मिलते चक्को मित्रों करता आप देख सकते हम नाट पाने वाले रह गए एक दो तीन ये नाट पाने वाले रह गए ये पाने आप नाट तो रोटी नाल ही कसांगे मित्रों दूजी तो कसनी है बाहर ही नहीं टाइट करते टाइट तो करा लीक होने लगी मुड़ के तो उन्ने जी कसांगे मुड़ के ढिले हो जाना। ठीक है जी मित्रों नहीं वधाउणा पै जे मैं वधा दूंगा दो चूड़ियाँ वधा दूंगा तेल दा इन्हें की प्रमोशन दिंदा। चक्को मित्रों नाट तो कसते आप देख सकते चारे नाट कसते टाइट पूरे लीक ना करें मार दी कृपा हम पंप मार गए क्योंकि तेल मुड़ के जा उड़ूगा पंप के कोले। चक्को मित्रों स्टार्ट करके बेहने हम हौस दिंदा टूट सैड थले चक्को मित्रों घैंट करता आप काम ਇਹਦਾ देख सकते हो तुसीं हुण आपां अगली बार नूं रिम्मां च लाइटां लावांगे लाइटां लूटां चोशा चलावांगे लाइटां पतासे। चल चंगा मित्रों अज दी ब्लॉग च नहीं मिलदे अगली वीडियो च।